ज्यादा विश्व सुंदरी जो होती हैं सब ब्यूटी गर्ल्स, वो कहाँ पाई जाती हैं? सब वेनेजुएला में। सबसे ज्यादा वेनेजुएला की लड़कियां ही क्या पाई जाती हैं? सुंदर होती हैं सब वहां पे। कितनों खा लेती हैं सब, मोटाती नहीं है सब। हम लोग मान लिया कि तनी बियाह हुआ, बियाह से पहले से जुड़ी साइकिल के टायर की तरह रहेगी, और जहां बियाह हुआ 1-2 साल बाद ट्रैक्टर का टायर हो जाएगी। आई एम शादीशुदा।